एक एकड़ खेत में गोभी के कुल कितने पौधे लगते हैं? तो दोस्तों बता दें कि एक एकड़ खेत में गोभी के 18 से 22,000 पौधे लगते हैं। डिपेंड करता है डिस्टेंस के ऊपर कि आपने पौधे से पौधे और लाइन से लाइन की दूरी कितनी रखी है। आप जो भी गोभी लगाएंगे खेत में वह 60 दिन से लेकर 75 दिन के बीच में फूल देकर कंप्लीट हो जाएगी और कटने के लिए तैयार हो जाती है। चाहे आप फूल गोभी लगाएं फिर चाहे पत्ता गोभी लगाएं, दोनों की अवधि समान होती है। आप अभी कौन सी खेती कर रहे हैं या फिर खेती में किस तरह की दिक्कत आ रही है, हमें कमेंट जरूर करें। नेक्स्ट वीडियो में आपकी हेल्प करेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें। किसान साथियों, फूल गोभी के बीज के लिए हमसे संपर्क करें और जाते जाते हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाएं।